हेलो फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं लावा का 34 सुपर मोबाइल, जो मैंने अभी फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था तो आया है। अभी इसको सबसे पहले मैंने सैनिटाइज किया और इसे मैं अभी खोल के दिखाने वाला हूँ। देखिए इसका इस तरह से लुक है और इधर ये है और यहाँ पे प्राइस है, आपको दिख रहा होगा। थोड़ा दूर करके दिखाएंगे। घिया पचास सब कुछ चलता है। हाँ? पैकिंग है। दोनों तरफ से सील पैक है। ये इसकी बैटरी है 2500 mAh की। दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। ये मुझे पड़ा है ये 1700 रुपये का, 1699